आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है कोई भी सैमसंग का फ़ोन और यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डर यूज़ करते हैं तो आपको आती है साउंड प्रॉब्लम, यानी कि आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाती है लेकिन यहाँ पर आपकी वॉइस यानी कि आपकी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होती है। तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और आप नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडवांस फीचर्स के नाम से। इस पर आप क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, आपको नीचे मिलेगा स्क्रीनशॉट्स एंड स्क्रीन रिकॉर्डर। इस पर आप क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप सेटिंग्स को ओपन करने के बाद राइट साइड में सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको टाइप करना है स्क्रीन रिकॉर्डर। यहाँ पर आप इसे टाइप कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा, यानी कि ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। इस पर आप क्लिक करके इस पेज पर आ जाएंगे। उसके बाद आपको नीचे आना है, आपको यहाँ पर मिल जाएगा स्क्रीन रिकॉर्डर की सेटिंग्स और नीचे एक ऑप्शन है साउंड के नाम से। साउंड पर आप क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा मीडिया साउंड्स और तीसरा मिलेगा आपको मीडिया साउंड्स एंड माइक। तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए मीडिया साउंड्स एंड माइक वाला ऑप्शन। उसके बाद आपकी जो साउंड है यानी कि आवाज़ है वो रिकॉर्ड होने लग जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।